अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर किसी को खांसी लगी हुई है, चाहे वो दायमी खांसी है या बलगम वाली है या खुश्क खांसी है, वो आधी चम्मच काली मिर्च, 1/4 नमक काला और 4 छोटी इलायची के दाने, 1 चम्मच अदरक पिसा हुआ, इन तमाम चीज़ों को 4 चम्मच गुड़ लेकर उसके अंदर अच्छी तरीके से उसकी चाशनी बना के उसमें मिक्स कर लें और इसकी गोलियां बनाकर सुबह शाम खाएं तो हर तरह की खांसी ख़त्म हो जाएगी।